सर्व आपले डिपार्टमेंट मधील सर्व स्टाफ मेंबर्स, माननीय नीरज सर आणि सर्व विद्यार्थी, तुमचं खूप खूप मनापासून स्वागत. आजचं आपल्या आम्ही याच्यामध्ये तुमच्याशी आम्हाला सुसंवाद साधायला आवडेल आणि छान शेअरिंग करायचं आहे. तर तुमचे इंडस्ट्रीमध्ये व्यक्ती तुम्ही काही काम करत असाल शेअर करणं छान गोष्टी आपल्या सेमिस्टर जेव्हा आपण कम्प्लीट केलेले आहे त्याच्यामध्ये छान गोड अशा आठवणी तुम्ही शेअर कराव्या असं मला वाटतं. सो तुमचं सगळ्यांचं सहर्ष स्वागत पुन्हा एकदा. मी विनंती करते की एक एक विद्यार्थी तुम्हाला आमच्या बरोबर काही शेअर करण्याच्या गोष्टी It is in the history of IDP for the first time, right sir? First time, students are taking initiative to come back to the college. Critical situation wherein like we all faced very tough time, you must have enjoyed. But many of us have faced tough time through COVID. Many of the staff members also have experienced how the COVID is like. Like sir has experienced it once or twice. Twice. So see, we are all migrants now. More seasoned, more mature, and more position to fight for all the odds. So in spite of all this, you have come here. I'm very, very happy. And on behalf of college and the department, I once again welcome. But I'm not giving you initial welcome, but once again from behalf of my department and the college, I welcome you. This is a very, very nice initiative. And Madam sir, you all will be telling about what happened in last 2 years with you. How did you sell through? What are you doing? What are your experiences of that? I would like to hear. Because इस तरीके के जो मीट होते हैं इट्स फॉर लास्ट 4 years वी टॉक्ड लाइक व्हेन यू वर इन द कॉलेज 60 से लेके 2030 तक वी टॉक्ड यू नाउ इट्स अ टाइम फॉर यू टू टीच अस इन द सेंस लाइक वी आर इन दिस पर्टिकुलर सेट ऑफ इंस्टीट्यूट लेकर सम ऑफ यू आर वर्किंग इन इंडस्ट्री सो वी वुड एट दैट एक्सपीरियंस व्हेन यू शेयर विद अस विल बी डेफिनेटली enriching for us. It will be helping us a lot in deciding our strategy as far as coming batches are training for coming batches are concerned. I welcome you all from behalf of the Polytechnic. So it's a very proud moment for me that my alumnus are coming back. And it is not college is inviting them or department is calling them. It is the initiative taken by you. It's a really very good action and a very, very good decision that you have taken, that you feel that we should go back to our institution where we have completed our education. And it's a really a proud moment for all of us. We expect that whoever completes our institution should come back and share their experiences with the junior students, share their what opportunities they have got after completion of diploma, so what are the benefits they have got after the completion of diploma from UP Polytechnic, so which will help the junior student to like it's an experience for them, it's a knowledge for them also that how they can proceed for their future. Your experience, your opinions, your suggestions are very much important to our junior students. So apart from that, your suggestions, what we expect whenever the student leaves the college, completes the education. So what is our expectation for that? We want alumni associations, alumni meeting
and a reunion is being organized for every batches which is possible. So the motive or objective behind that is to come back to the institution, share what was being taught in the college and what are the advancement are being done in the industry. So this is the feedback for us also, that what changes the department can make in our curriculum. So accordingly we can modify our curriculum so that we can give the best and best in our diploma program. So there are many experiences, very good memories which I have with this batch. It's all sweet memories which I am having this batch actually. I have become the part of my life whenever I scroll on the photographs which I have with me. And whenever I see the face, I just go back to that time and I feel really it is wonderful for me that such a wonderful student, such a good, loving students were there in our institution. And really one experience, I just want to call her. Yes, yeah, yeah. Thank you. So the name is Meena. Meena. Lakshana. Meena. She wanted to withdraw her admission. She came with her mother. And upon the school check, she was delayed. Okay. Many people come there. No. This is a good thing. I was earning only 2,500 per month. When I came to Mumbai, I was earning only 2,500 a month. That time, एक मेरे जीजा जी थे, उन्होंने बोला यार क्या फायदा रे मेरे को इतना पढ़ के, यार तू 2,500 रुपया महीना कमाता है, 2,500 कमाना उस टाइम में जब शुरुआत है हमारी, आज शायद तुम लोग भी कम सैलरी ले रहे होंगे, लेकिन वो देख करके अगर तुम्हारे मन में ख्याल आता है या कोई तुमको जब बोलता है ना, तो उस वक्त मेरा एग्जाम्पल देख लेना कि आज मेरा सैलरी 2,00,000 रुपये महीना हो गया है। एक राउंड रखते हैं हम लोग, एक राउंड रखते हैं एक दूसरे की सैलरी गेस, हम आपकी करेंगे आप हमारी। अगर सही बताए मैं आईफोन मीना टू वाइट छोटा सा बोल रहे हैं मीना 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 का मीना से एक कॉपी लगाए थे मेरे पास साकी तो बोल प्रश्न आज अनुपकृत है तिच्याकडे याचं उत्तर नक्कीच आपण प्रयत्न करतोय तिला अजून चांगली नोकरी भेटावी आणि आपल्याला जेव्हा प्रयत्न करतो ना आपल्याला जग खूप मोठं आहे खूप पुढे जाऊ पडतो खूप दूरपर्यंत जाऊ शकतो आज मी इथे 2,00,000 थांबलो कदाचित मी प्रयत्न केला असताना तर 5,00,000 गेलो असतो माझ्याकडून ते प्रयत्न कमी पडले तर मिलाला मला हा तुमच्या समोर सांगायचा आहे ज्युनियर्स आहेत त्यांच्या समोर सांगायचं आहे की जर का तुला पुन्हा मनामध्ये वाटत असेल ना की आज मला 15,000 मिळतंय 10,000 मिळतंय किंवा 25,000 मिळतंय
तर हे आजचं फेस आहे. शिकणं सोडायचं नाही आणि कामास नाही म्हणायचं नाही, कुठल्याही कामाला नाही म्हणायचं नाही. काम घेतल्या कंपनीमध्ये तुम्हाला ते शिकवतच जाऊन शिकवूनच जाऊन जाणार. थोडा त्रास होईल काम करताना, ओके, बट इट विल फर्दर हेल्प यू. आता पुढे स्विच करणे वाली डीएससीआयटी व्हॉटएव्हर, बट अभी मैं स्टिल यहाँ पर हूँ और यही इसमें जॉब कर रही हूँ. और बस अच्छा है जर्नी. मैंने एक शेयर करना चाहती हूँ. अभी मैं जस्ट जॉब छोड़ने वाली थी लास्ट 3 मंथ. सडनली सर ने बोला कि आपने क्यों छोड़ रहे. मतलब आई वॉज टेलिंग कि मेरी सैलरी इतनी है और जो एक्चुअली जो सोलर डिपार्टमेंट है उनसे भी मेरी सैलरी कम है. मैं इंजीनियर हूँ, मेरे को इतनी कम सैलरी. देन सडनली सर ने मेरी सैलरी जो थी उससे डबल ली. मतलब इन द सेंस थोड़ी सी बढ़ाई मिली है, तो वो थोड़ा सा अच्छा लगा मेरे को. वो इंकरेज भी करते हैं हर चीजों के लिए. और she will, her salary or whatever it may be or her personality will increase with her experience, right? आज उसको अगर 10 मिलता है टेक्निकल एक्सपीरियंस प्योर हैवी. फॉर एग्जाम्पल इफ शी इज गेटिंग 15,000 नाउ टूडे बट हर एक्सपीरियंस विल गो, शी मे अर्न 45,000-40,000 विद इन अ टू इयर्स और 3 इयर्स. बट इफ पहली बार हिस्ट्री में किसी एक्स स्टूडेंट को हमने कैंपस इंटरव्यू में दूसरी बार जॉब दी. सी नाउ दैट इज व्हाट अ कमिटमेंट, दैट इज व्हाट वी फील विद इन. इवन द पैकेज आल्सो इंक्रीज ना सर. वो बोलेगी ना, वो सब बातें बोलेगी. लेकिन पहली बार ऐसे हुआ कि कैंपस इंटरव्यू में किसी स्टूडेंट को एक्स स्टूडेंट को दो बार कैंपस मैं मौका दिया गया और दोनों बार अच्छा जॉब मिला. क्रेडिट गोज टू स्टूडेंट एज वेल बिकॉज ऑफ हर कैपेबिलिटी मिला. लेकिन एक एक अरेंजमेंट करना, वहां से बात करना, अलाउ कराना, ये सब चीजें कॉलेज देखता है. तो इतना कहकर दैट इज यूनिक. यू विल नॉट फाइंड सच थिंग्स इन एनीवेयर इन एनी ऑफ द फ्यू कॉलेजेस लाइक आईआईटी वगैरह में. आईआईटी वगैरह ये प्रैक्टिस होती है जहां पे अगर कोई स्टूडेंट प्लेस हुआ है हम जैसे कॉलेज के पास इतना अपॉर्चुनिटीज नहीं होते. फिर भी वी कुड डू दैट एंड आई एम सो हैप्पी कि आई कुड डू दैट बिकॉज गेटिंग अ लूजिंग अ जॉब इज अ वर्स्ट सेटबैक दैट एनीबडी कैन हैव. एक बार ऐसे चल जाता है कि हमने एक साल फेल हो गया, चलो चले जाएगा. लेकिन जब किसी कारणवश अगर अपना जॉब चला जाता है और सडनली आप जीरो पे आ जाते हो, पैसा तो अच्छा खासा कमा रहे हो और जीरो पे आ जाते हो, तो जो अंदर फीलिंग होती है कभी ईच वन ऑफ अस वुड नो इवन दो नोबडी अमंग अस मैट हैव लॉस्ट द जॉब एनी टाइम, बट स्टिल वो फीलिंग जो होता है ना, वो बहुत ही एक सेटबैक देता है. हम अपने आप में ऊपर डाउट करने लगते हैं कि क्या गलत हो गया, क्या हो गया, क्यों हो गया. वी स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस एंड देन इफ यू सी अगर 6 महीना 1 साल की जॉब अपॉर्चुनिटीज इतनी अच्छी किसी भी नहीं आते तो दैट वुड हैव अफेक्टेड मोर. सो आई वाज कांस्टेंटली जब मैंने बात की कंपनी से क्या मैं इस लड़की को अलाउ कर सकता हूँ, तो मेरे दिमाग में वो बैक ऑफ द माइंड था कि घर पे ज्यादा देर नहीं बैठना चाहिए. फिर भी वो 3 महीना शायद 2 महीने घर पे थी एंड देन द फॉलो अप शी हैज डन. मतलब क्योंकि वो ऑनबोर्डिंग के लिए डिले हो रहा था, लेकिन फॉलो अप मेल पे जाके जो उसने किया है डायरेक्टली एचआर को मेल लिंक लिंक के परिचय करके वो सही था. मतलब शी वाज आल्सो फॉलोइंग अप देन आई वुड कॉल देन शी वुड कॉल आई वुड कॉल एंड देन फाइनली सेल थ्रू. तो ये यूनिकनेस है इस बैच के बारे में. और है कि आपने ज्योति शर्मा से स्टार्टिंग बराबर की, शी हैज ऑलवेज बीन अ समथिंग यूनिक. यस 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 मेरा एडमिशन भारत सर की वजह से हुआ. मैं आई थी भरत सर ने मेरे डैड को बोला कि इलेक्ट्रॉनिक में लो एडमिशन तो लिया,
और एनसी मैम ने मेरा फॉर्म फिल किया था और हमारे साथ साथ यहाँ पे लाइक विनोद सर मेरे मेंटर थे जो कि उन्होंने मुझे बराबर से गाइड किया, बराबर से सब कुछ बोला, बट मैंने पता नहीं किया वो अलग बात है। अच्छा मतलब ये कॉलेज बहुत अच्छा है, इन्होंने माइक्रो कंट्रोलर बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से सिखाया, प्रोडक्ट्स के बारे में सिखाया एंड इंडस्ट्री में कैसा टाइम पे जाने का टाइम पे आने का उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है और फिर उसके बाद TFR सेकेंड इंटर्नशिप TFR में था तो उधर भी कंट्रोल माइक्रो कंट्रोल के बारे में पढ़ा लेकिन कोविड की वजह से हम लोग ने खाली चार पढ़ा। योर क्लास फॉर फ्यूचर नाउ अभी अमेरिका का थर्ड ईयर चल रहा है एंड उसके बाद हाउ मेनी एप्टीट्यूड टेस्ट यू हैव गिवन Three. Okay. Still, you're not able to track it anywhere. Okay. How many are upcoming now? मोटिवेट
दोन्ही अप्लाय मध्ये पण आणि एलएलटी मध्ये दोन्ही इंटर्नशिपचा फायदा मला झाला. आता काय करतेस? आता अप्लाय मध्ये मी डॉक्टर प्रोडक्ट त्यासाठी मी प्रोडक्ट कुठलं प्रोडक्ट पावा आपल्या मुली असतील ना इंटर्नशिपला तिथे नाही आहे इंटर्नशिपला नाही कुठल्या माझी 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 क्लासेस अप्लाय आहे शिल्पा मॅडम कडे Have you been appreciated for any work that you have done till now in the club? Can you share it? त्यांना माझं काम जास्त आवडलं त्यामुळे त्यांना असं वाटलं की म्हणजे त्यांनी स्वतः मला कॉल केला बोलले की असं आहे आमच्या इथे व्यक्ती वगैरे आहे तर तू जॉईन करणार का वगैरे तेव्हा मी विचार केलेला की ठीक आहे बघू ट्राय करू ऍक्च्युली तिकडे म्हणजे कसं ती सॅलरी आणि ती टाइम सॅलरी टाइम टू टाइम नाही मिळत तर त्यासाठी मी विचार केला की नको दुसरीकडे ट्राय करते पण मध्ये कोविड वगैरे पण आलं सो म्हटलं आता काय नाही तर काहीतरी म्हणून आता आहे पण मी आता विचार करते अजून चांगला जॉबचा सर्च काय सर तुम्ही पण बघा माझं फर्स्ट ऑफ ऑल रेकॉर्डिंग माझ्या बिलकुल चाहिए नाही ना क्योंकि मेरे को फिजिक्स बिल्कुल पसंद नहीं था मैं फूड टेक में अप्लाई किया था बट बिकॉज ऑफ शीतल मैम उन्होंने मेरे भाई को बोला कि इलेक्ट्रॉनिक्स अच्छे हैं तो मेरे भाई ने बिना पूछे क्लिक कर दिया उसमें मैं सिलेक्ट हूँ उसके बाद फिर से मैं सिलेक्ट नहीं हुई मैं आपकी वजह से वेट में आई हूँ अच्छा मतलब अच्छा फील हुआ फिर बाद में मैंने थोड़ा फिर सब्जेक्ट देखी फिर कोडिंग था मेरा फर्स्ट सी मतलब सी था हम लोग में तो फिर कोडिंग करी तो मेरे को कोडिंग में इंटरेस्ट आने लगा था फिर उसके बाद प्रैक्टिकल्स किया सब किया फिर अच्छा लगा है छोटी सर फिर हम लोग को फर्स्ट सेम में मेरे को और साक्षी को वो हम लोग फिर आप सर डालते थे ग्रुप में की वर्ड डालते थे तो उससे हम लोग को स्टे मतलब वर्क करना है करके तो उससे हम लोग को भेजा फिर मैं उधर जाके जीत के भी आई थी पर मैं थर्ड आई थी मेरे को मिला नहीं पर मैं थर्ड आई थी फिर वो अच्छा था फिर उसके बाद मेरे को कोडिंग में इंटरेस्ट आया फिर मैंने थर्ड सेमेस्टर में मैंने एडिटिंग क्यूब बनाया सर ने बहुत प्रेशर किया उसके बाद हमारा रिजल्ट भी नहीं लगा बोर्ड से पता नहीं मेरे को सेमेस्टर सिक्स में क्या हो गया वो पता ही वो पता ही मुझे भी नहीं पता था कि मैंने लास्ट ईयर में क्या हो गया था मैं एकदम एकदम शांत बुरका पहन के वाली लड़की एकदम रिमेनस मोड में चली गई जी मेरे को फर्स्ट टीआईएफ पार्ट में लगा तो उधर से मेरे को और कोडिंग हम लोग को मिला था करने के तो उसमें और इंटरेस्ट आया फिर उसके बाद मैं इलेक्ट्रोलैब में गई थी तो वहां पे कैसा था कि मतलब हम लोग को एरर फाइंड आउट करने का था उन लोग का मशीन रहता था वो एरर हम लोग को निकालने का रहता था तो हम लोग को पुट करने का रहता था तो फिर जो कोडर रहते थे वो सॉल्व करते थे तो हम लोग को वो एरर फाइंडिंग मशीन वगैरह करने का था तो वो अच्छा था फिर उसके बाद थैंक्स टू शिवानी उसके डैडी की कंपनी में मेरे को जॉब लगी दिखाया तो उसमें फॉर्म भरा ये किया एडमिशन मिला यहाँ पे देन आई जॉइन इन सेकेंड ईयर बट इलेक्ट्रॉनिक्स में पहले से आई हैड इंटरेस्ट मतलब नॉट लाइक आई हैड इंटरेस्ट इन इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स नॉट पर्टिकुलरली बट बिकॉज ऑफ माय डैड रेफरेंस ही वाज लाइक फोर्सिंग मी इलेक्ट्रॉनिक्स ले लो ये करो सो वो चक्कर में आई टुक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड देन स्टडीड हियर पसंद आने लगा इट लाइक प्रैक्टिकल किया ये किया तरी देन अदर सो इलेक्ट्रॉनिक पसंद आने लगा एंड देन फिर जैसे दो साल कब निकले वो पता एक्चुअली पता नहीं चला एग्जाम एंड ऑल एंड फिर कॉलेज थ्रू प्लेसमेंट मिला सीमेंस तभी भी लाइक नॉट एक्सपेक्टेड एकदम वेरी क्विक एक्चुअली सो प्रोसेस पूरा हो गया मिल गया अभी तो देन ऑल्सो आई गॉट इंटरव्यू में उन लोग गए एलएनटी का इंटर्नशिप वॉज वेरी हेल्पफुल सो दैट आई वुड अप्रिशिएट की एलएनटी रैडिक्स में भी सीखने मिला रैडिक्स में समथिंग की प्रोडक्शन टीम में थे हम तो टेक्निकल या व्हाटएवर जो करते हैं दैट वो भी सीखना जरूरी है कल उठ के अगर काम आ गया तो आज मेरे को वो नॉलेज भी काम आता है क्योंकि हमारा कुछ प्रोडक्ट में हो गया और वो टीम नहीं है प्रोडक्शन तो
खुद ही बैठ के कर सकते हैं, डिपेंडेंट नहीं रह सकते. तो दैट वाज आल्सो वेरी हेल्पफुल. देन एलएनटी में इंटर्नशिप लगा, तो वहाँ एलएनटी वाज वेरी हेल्पफुल बिकॉज उन्होंने हर चीज, ज्यादा काम नहीं देते थे, इंटर्नशिप था तो इंटर्न्स को इतना काम नहीं दिया, बट देन प्रोडक्ट पूरा समझाते थे, दे यूज्ड टू एक्सप्लेन अस. तो पूरा वहां से कॉन्सेप्ट बेस्ड सब सीखने मिला कि एक्चुअल प्रोडक्ट तुम देख रहे हो, इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो तुमको नॉलेज आएगा. लेकिन टेक्स्ट बुक नॉलेज तो ठीक है, वो कब आ रहा है, जब तक तुम प्रोडक्ट पे काम नहीं करोगे यू डोंट गेट टू नो. सो वो अच्छा वहां से सीखने मिला. फिर दैट इज द रीजन की सीमेंस का इंटरव्यू क्रैक किया, बिकॉज सीमेंस के इंटरव्यू में दे वर ऑल आस्किंग क्वेश्चंस अबाउट कि क्या सीखा इंडस्ट्री में, कैसे काम किया, ये कैसे वर्क किया, करंट फ्लो बताओ, ये बताओ. सो वो बता सकी, वो इंटरव्यू क्रैक किया. फिर अनलकी आई डोंट नो, सीमेंस में जो डिपार्टमेंट मिला रेलवे का, विच इज नॉट एक्चुअली लाइक कम्प्लीट टेक्निकल, इट इज लाइक सेमी टेक्निकल, तो उसमें तुम्हारा डेटा वर्क भी हो जाता है और टेक्निकल भी आ जाता है. सो नाउ आई एम अ प्रोडक्ट मैनेजर आफ्टर वन ईयर. आई गॉट दिस पोजिशन, सो आई हैंडल थ्री प्रोडक्ट्स नाउ. एंड उसमें भी इट्स लाइक ऑल वर्क इज इंक्लूडेड. हमको प्रोजेक्ट्स मिलते हैं तो प्रोजेक्ट पे यू हैव टू वर्क लाइक एंटायर रेलवे प्रोजेक्ट पे. सो टेक्निकल थोड़ा डिजाइनिंग भी आ जाता है. सो ओवरऑल सब नॉलेज जो सब जगह से मिला ना, अलग अलग इंटर्नशिप काम करना, वो बेसिकली काम आया. एक पे थोड़ा ये टेक्निकल किया, एक पे प्रोग्रामिंग का थोड़ा सीखा. सो ओवरऑल कॉलेज में मेरे को आज ये जॉब में काम आया. So how is going for last 2 years you have been working? Yeah. So during which could you just quote some of the incidences where you have excelled or when you failed? 2 months ago, I was working. What? Yeah. Actually, 2 months ago, because it's a new product, so you don't know how to work. Kidam suddenly, tumhare paas aa jayega, tumko bhi seekhne mein time lagta hai. So वो होता है कि स्टार्टिंग में तो यू विल गेट फायरिंग ओनली कि व्हाई इज इट हैपनिंग, यू डोंट नो. लाइक फर्स्ट अटेम्प्ट में नोबडी इज लाइक दैट गुड कि अच्छा हाँ सर कर दिया काम. सो फिर मिलती है, गालियां भी मिलती है. तो क्योंकि अभी भी टिल डेट आई हैव टू वर्क फ्रॉम मॉर्निंग 9 o'clock टू इवनिंग लाइक 7 or 8, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम ने तो सो एंड आवर कंपनी हैज इवन वर्क फ्रॉम होम फॉर लाइफ नाउ, ओनली 2 weeks, 2 दिन ऑफिस ओके इफ नेसेसरी इफ वी हैव मोर ऑफिस वर्क. कंपनी टोटल डिफरेंट एक्सपीरियंस है. लाइक बहुत काम करना पड़ता है तब जाके वो महीने के एंडिंग 25,000 रहते तो मम्मी ने एडमिशन दे दिया. मुझे कुछ आइडिया नहीं था कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है. पर मैं फर्स्ट ईयर में फिर मैंने मम्मी ने मनीषा मैम को पढ़ना किया, मेरा एडमिशन हुआ. तो बाद में धीरे धीरे इंटरेस्ट आने लगा. फिर अच्छा फर्स्ट ईयर में एनसी मैम थी, हम लोग की क्लास टीचर मैम ने बहुत हेल्प किया. फिर बाद में सेकेंड ईयर में हमने वैसे वैसे और इंटरेस्ट बढ़ने लगा. फिर बाद में इंटर्नशिप आई, फिर इंटर्नशिप में फर्स्ट वन टेक्निकल, उसमें सीखने मिला. बट मेरे को सेकेंड में इंटर्नशिप में बहुत फायदा होगा फाइनेंस ईयर में, मुझे उधर बहुत कुछ सीखने मिला. और अब मुझे सॉफ्टवेयर में ज़्यादा इंटरेस्ट है कम्पेयर टू हार्डवेयर. तो उसके बाद पैरालेक्स में मैंने 3 प्रोजेक्ट्स बनाए और यूजर के हमसे. पैरालेक्स was the first industry which worked in the area of artificial or augmented as well as virtual reality. And that will help you a lot in your Amazon interview. Remember, prepare well. If you want, go back to Sir Mehta Sir again. Talk to him once, how to prepare, how to answer any questions. You will be selected. इलेक्ट्रॉनिक्स में डिग्री करने के बाद उधर आईटी में मिलना बहुत मुश्किल था यूनिवर्सिटी में, इसलिए मैंने EXTC नहीं लिया है मुझे. और अभी तक ऑनलाइन होने की वजह से इसका पढ़ाई ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, सब ऑनलाइन आंसर मिल जाता है, करने की जरूरत नहीं पड़ती सब लोग ही करते. प्लेसमेंट का ज्यादा पढ़ाई करने मिला कोविड की वजह से. सब लोगों को पूछा कि सॉफ्टवेयर में कौन सा कोडिंग लैंग्वेज ज्यादा यूज होता है, कौन सा टेस्टिंग है. फिर पाइथन मैंने बहुत लोगों से सुना, फिर मैंने सर्च किया, फिर DSA पाइथन भी वर्क किया.
सेकेंड ईयर में मैंने बीटेक के सेकेंड ईयर में मैंने इंटर्नशिप की एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में, वहाँ पे मुझे इंटरव्यू में पूछा था कि मुझे किस फील्ड में जॉब चाहिए. मेरे पापा गवर्नमेंट में काम करते थे, उनकी वजह से मुझे मिला वहाँ पे. तो एसपीडी ने मुझे पूछा कि मुझे कौन सा डिपार्टमेंट में चाहिए, तो मैंने उसको बोला सॉफ्टवेयर में चाहिए प्लीज, लाइक इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा कर लिया है, इलेक्ट्रिक में डिग्री कर ली, मुझे सॉफ्टवेयर में चाहिए. तो मैंने बोला मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट है इसलिए मुझे उधर जाना. तो इसलिए उन्होंने वहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी में ज़्यादा सॉफ्टवेयर नहीं है, इसलिए उन्होंने मुझे कम्युनिकेशन एंड नेविगेशन डिपार्टमेंट में लिया. तो उधर मैंने मंजू मैम का सब्जेक्ट है उसके बारे में बहुत सीखा. फिर एयरपोर्ट ATC और एयर पायलट का कम्युनिकेशन कैसे होता है उसके बारे में, कम्युनिकेशन नेविगेशन के बारे में सीखने मिला. जर्नी ऐसे शुरू हुआ था कि 10th के बाद मैंने सोचा था मैं सॉफ्टवेयर में जाऊंगी, बट मैं जहाँ आई मेरे ख्याल से अच्छा आई, सबके ख्याल से अच्छा आई. फिर मंजू मैम ने मेरे को एकदम कि इधर आ इधर आ, अच्छा है बोलिए, मेरे को इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में मेरा एडमिशन करवाया. मुझे मेरे ऊपर बिलीव ही नहीं था कि मैं कुछ कर पाऊंगी ऐसा या कुछ. मुझे नॉर्मली ऑनेस्टली बीकॉम करके कॉलेज बंद करके घूमना था, बट वो मेरा गलत फहमी था कि मैं ऐसा करूंगी. और अच्छा हुआ नहीं किया, भैया पकड़ो तो मार दो. उसके बाद स्टार्टिंग के सेमेस्टर में मैं एवरेज स्टूडेंट थी. फिर एक दिन भैया मेरा और HOD सर का मीटिंग हुआ सर के केबिन में. भाई ने प्रेशर नहीं डाला, बस बोला कि देख पढ़ना है, तू कमा के मेरे को नहीं देने वाली है, तू कमा के खुद ही रखेगी, तो अच्छे से पढ़ ताकि नाम हो, उसको नाम का ही रहता है. पढ़ा फिर उसके बाद फिर प्लेसमेंट हुआ सीमेंस में. कुछ कारणवश मुझे स्विच करना पड़ा स्मिथ में, बट जो भी हुआ जहाँ का भी नॉलेज लिया मैंने काफी अलग था और हर जगह के एक्सपीरियंसेस मैटर करते ही है. और मुझे ये बोल के थोड़ा सा गर्व होता है कि स्मिथ्स डिटेक्शन में पूरे भारत में फील्ड सर्विस इंजीनियर के तौर पे दो ही लड़कियां हैं, एक साक्षी और एक ज्योति. तो वहां पे स्मिथ्स डिटेक्शन में कंसिडरेशन बहुत मिलता है और अप्रिशिएशन सब देखते हैं तो बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि सच काइंड ऑफ वर्क अ गर्ल इज डूइंग इज वेरी कमेंडेबल. सो और हाँ, लैंग्वेज में भी सर ने मेरे से काम करवाया. और लेट आती थी वो तो हो ही चुका है हाईलाइट, अब लेट आना तो बाजू में रह के थोड़ा लेट हो ही जाता था. मेरे मेंटर अपने मंजुषा मैम थे, नहीं मैम नाम नहीं आ रहा था, मंजुषा मैम थे. मेरे को चार साल में ज्यादा नहीं पूछा पर मजा आया जो भी था. HOD सर ने मेरे को दो तीन बार बोला है, मैंने इनफॉर्मल कपड़ा पहना था प्रैक्टिकल एग्जाम में, सब बहुत शॉर्ट पैंट में थे मैं भाई का. यू ऑल नो अबाउट इट. और जो हमने लंच छोटा छोटा खाना लाया था वो बहुत मजेदार था. सीवेंस के टाइम पे प्रवीण सर ने बहुत हेल्प की थी, बहुत. प्रवीण सर और अपने HOD सर ने बहुत फॉलो अप किया था, हेल्प किया था. और स्मिथ मैम बिकॉज ऑफ HOD सर, नो डाउट. एंड वहां पर मेरे टेक्निकल नॉलेज को लेके सब बोलते अच्छा है, मतलब मेरे को नहीं लगता था, बट दे ऑल से कि तुम अच्छा करते हो, बिकॉज एक भी चीज वो लोग सिखा देते तो मेरे को याद रहती है वो चीजें. बाकी मैथ्स मुझे पसंद नहीं था, बट आपका लेक्चर मुझे पसंद था, मुझे मजा आता था. और मेरे जब जैसे चीजें फॉर्मल होनी चाहिए, ये होना चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन पे सर का बहुत बड़ा योगदान है. संजय सर ने बहुत अच्छे से हमको ये सिखाया है डॉक्यूमेंटेशन कैसा होना चाहिए वो सब. और अब फाइनली हमारा प्रोजेक्ट फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट हमारा इतना, मतलब हम लोग ने इस पे काम किया, भले हमको कुछ प्राइज नहीं मिला लेकिन मजा आया वो प्रोजेक्ट में. और तो बस यही था और आज मैं यहाँ हूँ. ओके, तो स्मिथ डिटेक्शन में मेरा डेजिग्नेशन इज फील्ड सर्विस इंजीनियर. ट्रेनिंग हूँ 6 महीने के लिए, 3 महीना हो चुका है, 3 महीने भी बीत जाएंगे.
और उसमें क्या होता है, एक्सरे मशीन जो रहती है उसमें इनकेस कुछ फॉल्ट आया तो देर आर 500 मशीन इन टर्मिनल 2 विच इज केप्ट अंडर स्मिथ्स डिटेक्शन. सो इफ देर आर एनी टाइप ऑफ कंप्लेन रिलेटेड टू आर मशीन देन वी आर सपोज टू गो देयर रेक्टिफाई एंड सॉल्व द प्रॉब्लम एंड हैंड इट ओवर टू द कस्टमर. कस्टमर वही है, पहले अडानी कस्टमर, अडानी के कस्टमर सी आई एस एफ जो सैनिक होते हैं. तो बस उसमें कोर इलेक्ट्रॉनिक्स जो मैंने सीखा है उसका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है. दैट्स व्हाई यहाँ पे मुझे जॉब सेटिस्फेक्शन अच्छी मिल रही है बिकॉज समथिंग आई नो आई एम अप्लाइंग दैट ओनली इन दैट जॉब ऑल्सो सेटिस्फेक्शन मुझे अच्छी. हाँ फ्यूचर इज नाइस बिकॉज हमारे एमडी के साथ जब मीटिंग था तो उन्होंने बोला कि ऐसा नहीं है दैट यू नीड टू स्टिक टू दिस रेजिग्नेशन ओनली. अगर यू आर गेटिंग सम अदर रोल इन स्मिथ डिटेक्शन बिकॉज अभी नए नए प्रोजेक्ट्स इंस्टॉल हो रहे हैं इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे भी सीटीएस कई सारे मशीन है जिसपे सृष्टि ने भी काम किया इनफैक्ट इंटर्नशिप में कम्युनिकेशन के लिए पायलट से. और उसने तो फिर उसने मुझे बताया तो मुझे पता तो हाँ उन्होंने बोला न्यू जॉब रोल्स के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो इफ यू थिंक दैट यू आर फिटिंग इन टू दैट पर्टिकुलर रोल्स. ये इंटर्नशिप इंटर्नशिप आपको इंटर्नशिप का कितना फायदा होगा? इंटर्नशिप का एक्चुअली मैंने दो इंटरव्यूज अभी तक अटेंड किया उसमें दोनों इंटरव्यू में मेरा इंटर्नशिप को हाईलाइट किया था. मतलब द वर्क आई वॉज डूइंग इन द इंटर्नशिप सो दे वर आस्किंग मोर अबाउट दैट ओनली एंड तुमने क्या प्रॉब्लम मिला और क्या कैसे रेक्टिफाई किया वो लोग ने उस पर ही फोकस किया बिकॉज उनको एक हिंट मिल जाता है दैट दिस इज द पर्सन हु नो हाउ द इंडस्ट्री वर्क्स. सो ग्रेट वो लोग जानने की कोशिश करते कि इसको एक्चुअली पता है और पता है तो वो लोग पूछते हैं दैट आपके इंटर्नशिप में क्या हुआ था बट वो जानना रहना चाहिए. इंटर्नशिप ने बहुत जैसे 100% में से 70% मेरा इंटरव्यू वाज ऑल अबाउट इंटर्नशिप्स एंड दिस इज व्हाट आई कैन से इन बोथ माय इंटरव्यूज. सो व्हेन इज द नेक्स्ट एंगेजमेंट? अभी आएगा सर. अप्रेजल क्या सिस्टम क्या है? बट व्हाट आई एम आस्किंग अप्रेजल सिस्टम क्या है? अभी तो मेरा प्रोबेशन कंप्लीट होगा तो ईयरली अप्रेजल होगा. और बस कुछ नहीं आपने जैसे बोला कि ईमेल तो अब मैंने यही सीख लिया कुछ भी होता है तो ईमेल पे ही सब करते हैं ईमेल पे बिकॉज वर्बल का कुछ प्रूफ रहता नहीं है. मेरे फ्रेंड्स को भी यही करना चाहिए. और वन मोर थिंग बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ अ वुमेन्स यूनिवर्सिटी मैं वहां पर लड़कों में काम करती हूँ वो भी उन लोग अप्रिशिएट करते अच्छा था हम लोग टॉपर हुआ करते थे उसके बाद हो गए गाड़ी की लड़के में मैं निकल गई कॉलेज से पास आउट ऑफ मैट्रिक फाइनल थी. सबने मेरा बहुत हेल्प किया है संजय सर ने इंटर्नशिप में मेरे मेरे प्रोजेक्ट गाइड विनोद सर थे एनसी मैम ने मेरा नाच बहुत हेल्प किया. आई यूज्ड टू बी आई थिंक आई एम अ फेवरेट स्टूडेंट आई डोंट नो प्रवीण सर के साथ मेरा बहुत अगर पापा का फोन है तो ऑडियो में सुनती थी क्या बात कर रहे सर क्या बोल रहे सर बाद में देखो पापा क्या बोलेंगे बाद में. पर सर ने कभी मेरा कंप्लेंट नहीं किया. सबसे ज्यादा डांटा किसने करंटली आई एम वर्किंग इन मिलिटम टेक्नोलॉजी जो विकल्प है आई एम इन प्रोडक्शन फील्ड. उनका प्रोडक्ट टेस्टिंग भरत सर को तो नहीं बोलूंगी
कॉलेज से मेरा सर्व कर मेरे पीछे साक्षी और देगा साक्षी सबके तो मेरा अच्छा है।